अमित भैया, कैसे हैं? और पंडित, क्या हाल है बनारस का? बढ़िया है भैया। आ रहे हैं ना चुनाव में मत देने? अरे भैया, आए कैसे? देख रहे हो, किसी भी ट्रेन में सीट ही खाली नहीं है, पूरा 3 महीने तक पैक। अरे कष्ट लेकर आ जाइए भैया। चलो, कोशिश करते हैं आने का। ठीक है भैया। हर जगह चुनाव का एकदम डंका बज गया है। हमारा बहुत मन है कि हम गांव जाएं, वोट दें, लेकिन क्या करें यार, मजबूर हैं। मुंबई से यूपी कम से कम 10 ट्रेनें चलती होंगी, लेकिन अगर आप टिकट लेने जाओ, किसी भी ट्रेन में सीट खाली नहीं मिलेगी आपको। हर जगह खचाखच भरा। और घर वाले अलग परेशान हैं, क्योंकि पिछले महीने उसी रूट पर ट्रेन हादसा हो गया था। अब 2014 में साहब को चुना गया था, सोचे थे कि इन सारे तकलीफ से छुटकारा दिलाएंगे, मगर साहब तो चुनाव जीतते ही सिर्फ सिंगल लाइन बुलेट ट्रेन के लिए 1 लाख करोड़ का घोषणा कर दिए, जो कभी हुआ ही नहीं। जबकि 80,000 करोड़ में पूरे देश का रेल व्यवस्था सुधर जाता। अरे देश की आधी जनता स्लीपर और नॉर्मल में ट्रेवल करती है, उनके लिए कुछ करते। कब क्या ज्यादा जरूरी है ये सबको पता है। हम लोगों का जीवन आसान और सुरक्षित करना, ये ज्यादा जरूरी था, जो आपने कभी नहीं किया। ऐसा है साहब, हम कष्ट सहकर वोट देने जाएंगे तो जरूर, लेकिन चुनाव के मत में ये याद रखेंगे,